दोस्तों नमस्कार, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं 6283 एम्पलीफायर है और ये सिंगल आईसी है। और दोस्तों ये चलते चलते इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि आवाज़ जो है इसमें अपने आप ही बढ़ती रहती है। आवाज़ जो है इसमें आवाज़ में दिक्कत आती है। तो इसको मैं अभी आप लोगों को अब इसमें 220 वोल्ट देते हैं, उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है। देखिए दोस्तों आवाज़, ये देखिए दोस्तों, इसको हम स्पीकर देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये आवाज़ ऐसे बढ़ती रहती है लगातार। तो दोस्तों इन सब चीज़ों के बारे में मुझे पता है, इसलिए मैं छोटी छोटी चीज़ें आप लोग के लिए इसलिए बताता हूँ कि जो आप लोग सीख सको। हो सकता है आप लोगों को पता हो, बट इसमें क्या प्रॉब्लम है ये आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो देखिए दोस्तों, अब इसको हम क्या करते हैं, इसको खोलते हैं और इसमें देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। सेट को बंद कर दिया है। देखिए दोस्तों, पहले हमें क्या करना होगा, यूएसबी मॉड्यूल को खोलना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, अब मैं यूएसबी मॉड्यूल को खोलता हूं और इसका फॉल्ट आप लोग को दिखाता हूं। तो दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट कर देना। ये देखिए दोस्तों, यूएसबी मॉड्यूल को मैंने खोल दिया है और इसमें आप लोग देख सकते हैं कहीं शॉर्टिंग नज़र नहीं आ रही है। ये देखिए कहीं भी शॉर्टिंग नज़र नहीं आ रही है। अब इसको हम यहाँ पे इसको साफ़ करते हैं, कई दफ़ा इन सब के चक्कर से होता है। ये देखिए, ये देखिए, और दोबारा से ऑन करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ऑन कर दिया है। अब देखिए दोस्तों नहीं आ रहा है। पहले क्या था, यहाँ पे बारीक शॉर्टिंग थी, ऐसी बारीक थी जो आप लोग को भी नहीं दिखती, और इसीलिए मैंने इसको इस तरीके से साफ़ कर दिया। तो ये जो है सही हो गया। और ये शॉर्ट होने के चक्कर से होता है। अभी जैसे मैंने इसको शॉर्ट करूँगा, अभी देखिए दोस्तों, थोड़ी सी आवाज़ करूँ और देखिए दोस्तों, देखिए ये पॉइंट शॉर्ट होता है, इसकी वजह से होता है। तो दोस्तों ये बहुत छोटा सा फॉल्ट था जो कि आप लोग को पता भी होगा, और ये मैं आप लोग को बता दिया कैसे करना है। और कैसे कभी भी इस पॉइंट पे कोई शॉर्टिंग रहेगा तो दोस्तों ये बटन काम सही नहीं करेगी, इसलिए मैंने आप लोग को बताया। तो दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।